और ऑटो लॉक हटाने के लिए आपको प्रेस करके रखना पड़ेगा स्टार बटन, ऑटो कीपैड। ये बहुत इरिटेटिंग होती है। सबसे पहले आप सेटिंग्स पेज में जाएं, सेटिंग्स में क्लिक करें, उसके बाद पर्सनलाइजेशन में जाएं, सेकंड ऑप्शन डिस्प्ले में क्लिक करके नीचे वॉलपेपर आएगा, इसके नीचे ब्राइटनेस, स्क्रीन टाइम आउट और लास्ट में ऑटो कीपैड लॉक। अब यहाँ से ऑटो कीपैड ऑन और ऑफ कर सकते हैं और टाइम आउट 1 मिनट है तो 1 मिनट के बाद ये ऑटो लॉक हो जाएगा। Click on the subscribe button and press the bell icon to never miss any updates.